तो आप सबको एडवांस में हैप्पी दिवाली। तो आप सोच रहे होंगे यार बहुत दिन में चैनल पे वीडियो आई है और कोई लॉन्ग वीडियो भी नहीं आ रही है, तो क्यों नहीं आ रही है भाई। मैंने आपको एक शॉर्ट वीडियो पहले भी बनाई थी, तो अब भी बना रहा हूँ भाई। अभी तक गन सही नहीं हुई है, जो कि देख सकते हो। इसमें थोड़ी सी जंग भी लग गई है, तो आज मैं थोड़ी ऑयलिंग वगैरह कर दूंगा, इससे तो सही हो जाएगी, वही सही चलेगी। और जो भाई पे है गन, तो वो ऑयलिंग वगैरह करते रहेंगे तो जंग लग जाएगी। तो भाई जिस भाई पे मतलब इस आर्मर का ट्रिगर लॉक हुआ है, तो वो कैसे सही करा है, तो आप मुझे जल्दी से कमेंट में बता देना। और भाई मेरे आसपास कोई गन शॉप नहीं है, मतलब मेरी डिस्ट्रिक्ट में तो है पर बहुत दूर है भाई, वहाँ जाना पड़ेगा। और वो भी बहुत पैसे लेता, लूटता बहुत है यार। तो भाई बताओ मुझे कमेंट में कि ये घर पे सही होगी नहीं। तो भाई मिलते हैं जब मैं देखता हूँ इसको घर पे सही हो जाएगी तो ठीक है, नहीं तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, जब भी सही हो जाएगी तुम वीडियो डाल दूंगा।